नाड़ी शोधन प्राणायाम। अभ्यास के लिए बैठेंगे किसी भी कंफर्टेबल पोस्चर में, हाथों को चिन्ह मुद्रा में रख के, रीढ़ की हड्डी सीधी, गर्दन सीधी। अपने दाएं हाथ से विष्णु मुद्रा बनाएंगे। अपने 4 फिंगर और मिडल फिंगर को फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके आपका जो 4 फिंगर और मिडल फिंगर का टिप है वो अंगूठे के बॉटम वाले पार्ट पे टच होगा। अंगूठे से राइट नॉस्ट्रिल को बंद करेंगे। लेफ्ट नॉस्ट्रिल से कंप्लीट एक्सहेल करेंगे। कंप्लीट एक्सहेलेशन के बाद इनहेल करेंगे लेफ्ट नॉस्ट्रिल से। फिर इंडेक्स फिंगर से लेफ्ट नॉस्ट्रिल को क्लोज कर देंगे और अंतर कुंभक लगाएंगे, अर्थात अपनी ब्रीदिंग को अंदर होल्ड करेंगे। जितना मैक्सिमम आप होल्ड करेंगे उतना बेनिफिट आपको मिलता है। एंड देन राइट नॉस्ट्रिल से स्लोली एक्सहेल करेंगे। एक्सहेल करने के बाद राइट से ही इनहेल करना है एंड देन लेफ्ट से एक्सहेल करेंगे। अभ्यास को कम से कम 20 से 25 बार आपको दोहराना है। अच्छा अभ्यास है, आपके मन को शांत करने के लिए, इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, शरीर में वात, पित्त और कफ के दोष को मेंटेन करता है। सारी बीमारियों में सर्दी, जुखाम, खांसी में बहुत ही लाभकारी अभ्यास है। स्ट्रेस रिलीव करता है, शरीर में कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाता है।